हेलो गाइस, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। मेरे को एक और चीज़ आपको बतानी थी जो कि ज़रूरी चीज़ है। जब भी आप कोई नई गाड़ी लेते हो, सेंटर लॉकिंग वाली गाड़ी रहती है, उसकी 2 चाबी होती हैं नई गाड़ी में। तो अगर एक की आपकी खो जाती है तो सबसे पहले आप उसका सेंटर लॉकिंग है वो डीएक्टिवेट करवा दें। उसके बाद एक गाड़ी की आप की खो गई है तो उस चीज़ की आप एफआईआर करवा दें। इन केस बाई चांस आपकी गाड़ी अगर चोरी हो जाती है, आप इंश्योरेंस कंपनी के पास जाते हो तो आपका क्लेम पास नहीं होगा, वो रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि आपके पास दूसरी की नहीं है। आपके पास एक एफआईआर रहेगी, एक सपोर्ट रहेगा उसका। अगर आप एफआईआर नहीं कराते हो तो आपका क्लेम नहीं होएगा पास, वो वहाँ से रिजेक्ट कर देंगे।